afternoon, everybody. My subject is Revival and Survival of Indian MSME and Way Forward. So I am going to first let us define what is a revival and what is a survival. Survival, I will take it first. Our Indian MSME are running short of total financial ecosystem, which will help them actually at current prices. The finance requirement of our MSME unit are roughly 70 lakh crores, against which our banks and NBFC has given about 18 lakh crores, thus leaving 52 lakh crore shortage, which is financed by suppliers' credit as well as informal sector. And borrowing from informal sector is one of the reason why MSMEs are not cost competitive, because the cost of interest payment and other things goes up. After COVID, during these two months lockdown, survival of the existing MSME has become much tougher, mainly for two or three reasons. One is, in this lockdown, you may have incurred fixed cost, including wages, without generating any sales or any revenues. So that has affected a very big dent in the working capital finance, and migrant labor has gone back. That is another challenge. And third challenge is your suppliers have changed. Suppliers have changed their payment conditions. And fourth is the customer behavior has changed considerably, because today customer is only going for essential items, not looking for aspirational item purchases like automobile, houses and home appliances, etc., which he has put on back burner, thus creating a shortage in that ancillary unit also will face vertically downward for all these three main economic building block. So this has created a lot of problem. To mitigate this, Government of India has come out with 3 lakh crore package emergency line of credit, which will help to roughly 45 lakh units whose units are standard on 29th February 2020. And these also, after about a month of announcement, roughly only 40,000 crore has been sanctioned and dispersal is much lower, which is indicating the reluctance of both sides, that is bank and entrepreneur side, to use this money very carefully, very cautiously, because this whatever extra borrowing you are making is given as a separate working capital term loan whose interest has to be serviced. Otherwise, both accounts will become NPA. That is why entrepreneurs are going reasonably slow very careful in availing this facility. Bankers are also making their life little miserable for asking lot of the questions and other things, though it is 100% guaranteed by Government of India. To overcome this and to make economic activity, our FM has announced 20,000 crore subordinated debt scheme, which has all the guidelines for which has come about 2 or 3 days back, which also will support about 2 lakh sick units or weak units whose account is standard on 31/3/2018. So this is only applicable to those units whose account is standard on 31st March 2018. Also, to propel the growth of fast-growing MSME sector, they have come out with a 50,000 crore scheme for financing the equity in a growing companies. This all three, plus the change in definition of MSME, also will help
lot of unit to expand their capacity, and the definition of new definition of MSME has been gazetted on 2 or 3 days back, or I think it is 26 June. The new gazetted guidelines are gazetted on 26 June. So today we are in 27 June, which is MSME day. Now, a small advice to our entrepreneur friends. Time has come for Apna Hath Jagannath, where entrepreneurs are supposed to emphasize on strengthening the marketing using digital technology and technological changes, which may be necessary to upgrade oblique automate the processes with a single focus on cutting costs mercilessly. Today, our entrepreneur has to look beyond the geographical region of his operation and has to cut the cost mercilessly so that he becomes competitive over larger market. During this lockdown and the after effect of this, entrepreneur will go through a lot of mental agonies, and to overcome this, his family as well as social circle has to be strong so that he can survive, because every day there will be some ups and downs in the unit because of this lockdown. As it is earlier also, it was there, now it has increased. To become more competitive, they will have to adopt best practices, increasing their operational efficiency by measuring 52 ratios from their balance sheet and profit and loss account, which will help them to optimize resource allocation. And with this, I am expecting net profit to go up by minimum 2 to 3% in first year itself. Now I will come down to revival. See, first, revival means actually, if you have taken a bank loan and you are not able to pay your interest or installment for first 30 days, it will be classified as SMA 0. Next 30 days, it will be classified as SMA 1. Next 30 days, it will be classified as SMA 2. And if it is going beyond 120 days, it will be classified as NPA. In general, banks are, as per RBI guidelines, banks are supposed to invite the entrepreneur to find out why they have become SMA 0 and SMA 1 and SMA 2 and give them handholding support in these phases. But generally, banks behave like a money lender and they want how my money will come, how my money will come, thus making the life of entrepreneur tougher, and it makes entrepreneurs shy to find out, go to the bank, and they play a rat and billi, chuwa aur billi game khelte hain. So this is what exactly is the today's scenario. The existing scenario of sickness in MSME today, roughly about 17 lakh crore has been financed by banks to MSME, out of which 1.2 lakh crore is in SMA 0, SMA 1, SMA 2 and NPA. This data I have taken from MSME Pulse, which has been published by CDB every quarter, and this is coming for last six quarters, that is 1.5 years. And whole of my effort to talk to them for connecting this data with the job losses, how many jobs are under, if this unit goes inoperational, non-operational, then the chances of 1 crore job will be in jeopardy. So this is existing scenario. There are many reasons for sickness, external reasons,
mainly non-release of government subsidy is one of the main reasons. Unscheduled power cut, changes in government and RBI policy, more particularly after COVID, and labor shortage. These are the main reason for sickness, external this thing. Internal reason, not preparing the project report properly and verifying the assumptions time to time. Not preparing financial report properly, more particularly stock statement, debtor statement, creditor statement, etc., which is required by bank, which has to be looked by entrepreneur himself, not as the requirement of bank. It gives lot of data and entrepreneur carelessly signs and give them. That is not a, that is a indication that he is sleeping to sickness or weakness. Many times entrepreneurs are not aware of various schemes launched by Government of India and state government and RBI. Not using digital technology or underutilizing the available digital technology is also one of the major reasons, but they are not able to expand their market share. And very simple tools like 5S, Kaizen, aging statement, they don't do, which gives them a clear indication how to manage their finances. One more reason is the workers' relation and unprofessional selection of key person also becomes, he is my brother-in-law, so he has been employed rather than he on his technical skill suitable to the job. My brother-in-law does not make him qualify for a job. So that is also many MSMEs are doing, which is one of the reasons that the sickness is coming. Existing solution, including new scheme of subordinate debt. Reserve Bank, Central Bank, and state government from 1975 onwards are aware of sickness, and time to time, all the three have come up with various scheme to avoid sickness or to reduce sickness in MSME. I will not go in all detail, but latest one is on 1/1/19. Reserve Bank has come up with a detailed guidelines for all the units covered under SMA 0, 1, 2 and NPA by various instruments like converting working capital into working capital term loan, funded interest term loan, moratorium on both working capital term loan and machinery term loan as per viability of the units. Here also, banks are reluctant to execute, and they do not want to help, because if it goes beyond, they will transfer this file to their stress management department, and once the file goes there, it is a cremation ground for MSME sector. Either you go for one-time settlement or SARFRASI laws and DRT and other things, which again increases the burden on the entrepreneur. SBI is one of the pioneering banks in MSME finance, has delegated reasonable power to various controlling office, but the intention of implementation is missing, and entrepreneurs himself does not know the latest changes happening and get caught unaware where banks take advantage. This is the existing scenario. So entrepreneur does not want to go to professionals who will guide them, handhold them, go and discuss with the bank. And he tries to avoid this, and he makes a lot of mistakes. Government of India and Reserve Bank has formulated UK Sinha Committee, which has given a detailed guidelines. And in the detailed guidelines, one of the things suggested by them was to create 5,000 crore equity kind of fund for reviving of sick unit, but instead of that, our ministry and our finance department of Government of India has decided to come out with subordinated debt scheme of 20,000 crores. They have let the decision of giving this money to the entrepreneur as per the viability with the same bank,
where he is supposed to take a revival package. And suppose if I need 1 crore rupee extra for reviving and technically viability, so 75 lakhs is supposed to be given by bankers. 25 lakhs is my equity, which I'm supposed to bring, but I'm not able to bring. So Government of India, through subordinate debt, will give me 15 lakhs of rupees as a personal loan, which I'm supposed to bring it into the equity. So the unit becomes debt equity ratio of the unit becomes viable, while that loan is passed, margin money loan has been passed to the promoter. This is which loan I have to service every month. Though the repayment of this loan is starting after 7 years, and in before 10 years I will have to make the repayment, but this scheme may not be effective, because after a year or two, again the chances are that it will slip further. Then there are possible solutions which I have suggested in my book, The Unexplored Gold Mine Opportunities in the Revival of Sikh MSME. I have advocated for equity fund of investment along with handholding, and I have suggested 3 exit routes. One exit route is promoter buyback equity as per predetermined valuation, replacing with the other investor, or listing with listing the unit on MSME exchange. To make MSME as a more viable this thing, I have given 3 requests for our ministry to consider. This is request for fiscal concession. See, as on today, private limited company and public limited companies are permitted to take to carry forward losses, which becomes a advantageous for other unit to take over, because there are tax advantages. If the same kind of advantages are given to any unit which are registered with Udyog Aadhar in MSME sector, that will it can be partnership or proprietary concern, for proprietary concern or LLP, it will become an additional attraction for an investor for take this tax losses as a tax advantage. Second suggestion is see, as on today, our MSME entrepreneur also depends on the family and friend for raising the money in the company. Now, if any unit which is registered having a Udyog Aadhar number, and any investment made by family or friend should be given 30% tax incentives. Thus, it will reduce the pressure on the banks and give money formation for a longer period. It will become an attractive investment option with the family and friends, which will reduce the sickness and pressure on the bank. And third suggestion is some sort of mutual fund or similar AIF structure should be made for MSME sector, where investors will get 30% tax relief. So thus a professional fund manager may be able to invest in various kind of unit, and the investors in this fund will get 30%. It will become a very attractive proposal for individual investors. And because there is a professional fund manager, the chances of getting a good return also will increase. So with this, I am completing my speech. Thank you. Sonali, we can take a question answer now. Yes. So thank you so much, Mr. Desai, for your session. It was absolutely to the point, and I'm sure everyone was able
to get a lot of useful information out of it. We have a few questions lined up for us. So the first question is from Christy. And the question is, I have Udyog Aadhaar from MSME for my online training business and web design company. How to get a MSME loan? First thing is, Christy, you have to identify how much money do you require. If your requirement of fund is less than 10 lakhs, you can apply for Mudra loan where no collateral is required. And if your fund requirement is higher, then PMYG is there, and that is up to 25 lakhs. And up to 2 crore, you can get a collateral free loan. You can take any bank, and now 59-minute loan application is there. You can try that. Great. So the second question we have from Mr. Sanjay Mishra, and he's asking, will cooperative bank be providing loan under the scheme that you mentioned in your presentation? Generally, cooperative bank do provide, but there are a lot of registrars. They are basically a security or collateral oriented people. So you can better to go to public sector bank rather than cooperative bank. So the next question we have from Mr. Saurdeep Dipa, and the question is, are entrepreneurship and innovation the core of sustainable economic development at local and global level? Yes, Dipa, entrepreneurship and innovation is a core for sustainable economic development. And if you reduce your cost of manufacturing, you will be becoming wider. That reduction in cost is by using tools like 5S Kaizen. Apart from that, innovating your processes will make you to go beyond your normal geographical reach of the market. Okay. Thank you, Jita. Right. So we have another question. Just a second. From Mr. Anurag Gandhi. He's asking, any suggestion or guidelines to collect the money blocked by government departments of MSME? Can you, Sonali, repeat the question? Sure. So the question is, any suggestions or guidelines to collect the money blocked by the government departments of MSME? See, there is a facilitation center in every DIC as well as Commissioner of Industry. There, if you submit the documents and other things, they will be able to take it up and negotiate with government department and get this thing. But now our FM has announced that they will also help that getting the money from public sector government department, and they have launched a portal known as Champion. So you register your complaint on Champion, and it is expected that they will be able to resolve the payment problem much faster. So use Champion platform, you will get a possible solution. That may take 3 to 6 days or 9 days. Great. So we have another question from Mr. Manoj. He is asking, for a MSME production facility, is there a provision for a working capital loan? What options and which is the most effective? Mr. Manoj, if you have not taken any loan on the existing machinery, then you can club your working capital requirement along with the project report. And if you have already established your unit with the fixed capital investment, you can go work out your working capital requirement and go to the nearest bank which is available in your area, and you can apply working capital finance. According to their norms, they will give the working capital finance. And if you find some difficulty, you can always take up your matter with the portal known as Champion. Okay, great. So the next question is from Mr. Ramesh Challa.
He's asking, what can be done if a bank refuses or does not sanction the loan under these schemes without collateral? Is there any remedy? See, generally, banks can reject your loan for many reasons, and they refuse to give the reasons in writing. So better thing, you take it up with Champion, whichever bank, and name and every detail, and you may be able to get a resolution faster. So the next question is, are the oldest family firms more prepared to face the current challenges? See, business models are changing much faster, but older family businesses, they have got DNA built in their skin, in their blood, which will help them. And a lot of social security around the family business is given. So if you are young and ready to bring modern technology, there are possible ways, and the growth rate can be improved considerably. Great. So the next question we have is from Mr. Mukesh Singh. The question is, what is the upper limit of MSME loans? Is the mortgage necessary for that? What do we do when public sector banks are not providing the loans, even if the proposal and the other papers are okay? See, banks are at a branch level, they are refusing to give up to 2 crore collateral free loan. So the best way is start small and then increase every year, or take up the matter with concerned head offices of the branch bank, or with Reserve Bank. Generally, Reserve Bank and other people are not very effective. Their namesake in SLBC meeting, when the top bankers are there, they say, we will improve, we will improve. But in reality, they harass the entrepreneur, and they find out false how to reject that proposal. So take it up at higher level or go to Champions. There is no alternative because there's a mindset problem at a branch level. Great. Because they are supposed to be accountable. If the loan goes bad after a few years, they are coming under 3C, and that is making them not to take a decision or reject the proposal. So the next question we have is from Mr. Anurag Gandhi. He's asking, is there any strict policy to reimburse the pending payments or securities held by the government department? Mr. Gandhi, I am not very clear. You are talking about funds blocked up or for bills payment or EMD or things like that, or what is the exact problem you are facing? So he's saying yes with held EMD and PG. You take up with your Commissioner of Industry in your area or a DIC, they may be able to give you a letter that you are an MSM unit, and try that way. There is no foolproof method. So, since we are running out of time and we have to start the next session, I think we'll just wrap up the Q&A session for now. We'll try to take up the other questions as well after our second session is over. So, thank you so much, Mr. Desai. Thank you so much for patiently answering all of these questions and giving brief to-the-point answers which are relevant to all our attendees. Thank you, Sonali. Thank you, sir. So now it's time to start with our next session. So I would now like to introduce our second speaker. He's a qualified chartered accountant and is highly skilled in handling financial reporting, taxation, and corporate finance. With more than 11 years of industry experience, he can give valuable input in business recovery to corporate clients. Financial analysis,
due diligence, financial modeling, taxation, internal audit, and financial reporting are some of his favorite areas to work on and deliver the best. He is a financial advisor for many corporates and SMEs, including Dalmia Bharat Group, Dolphin International Group, Max Express Group, etc. He is the CEO of Digital CA, which is an online platform for all business compliances. With that being said, I would now like to welcome Mr. Rajiv Ranjan Srivastav, our second speaker for today's webinar. Hi, Mr. Rajiv, can you hear me? Yeah, hello. Thank you for your generous introduction. And I want to thank you, all of you, and saying good evening. Mr. Rajiv, your video is not visible. Yeah. Oh, hello. Yeah. Thank you, Sonali, for your generous introduction. Thank you, all of you, for joining this session. And I think we are going to learn various about the MSME and all. And Desai sir has already been discussed all the related questions as well as the topics. So, as we know that today is MSME Day, and we are discussing how to improve, how to survive our MSME, so we can share our views by sharing the Sonali, please make me host, please. Yes, just a second. Yes, please try now. Okay. So, first of all, I want to thank you. Business exchange portal. So we are going to discuss today topic revival and survival of Indian MSMEs and ways forward. इसमें हम पहले देखेंगे कि हमारा जो MSMEs के definitions change किए गए हैं. आप में से बहुत सारे लोग हैं जो MSME में पहले cover नहीं होते थे, लेकिन अब cover होंगे. क्योंकि first जुलाई से ये इसकी डेफिनेशन को चेंज कर दिया गया, इफेक्टिव कर दिया गया है. यानी कि आप जो सेकंड आप रिवाइज एमएसएमई क्लासिफिकेशन देख रहे हैं, इसमें आप देख सकते हैं कि कैसे आप कवर होंगे. यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट के साथ साथ टर्नओवर को भी लाया गया है, माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम. इसमें माइक्रो में आपको 1 करोड़ से लेके 5 करोड़, 1 करोड़ तक अगर आपका इन्वेस्टमेंट है, साथ में अगर टर्नओवर 5 करोड़ तक का है तो आप माइक्रो में होंगे. स्मॉल में 10 करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट है और टर्नओवर आपका 50 करोड़ तक का है. इसी तरह से मीडियम में 20 करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट होना चाहिए और 100 करोड़ का आपका टर्नओवर होना चाहिए. यानी कि अगर आप एमएसएमई में नहीं है तो आप जरूर जाइए, अपना चेक कीजिए. अगर इस कैटेगरी में आप आते हैं तो 1 जुलाई के बाद से आप एमएसएमई में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, उद्योग आधार ले सकते हैं. आप में से कितने लोग हैं जो नहीं इसमें शामिल हैं और वो आना चाहते हैं, प्लीज जो आना चाहते हैं वो ME टाइप करें चैट बॉक्स में, ताकि मैं आप लोगों से इंटेक्ट करता रहूँ. Okay, so today's point of discussion is being vocal for local, how to be part of self-reliant Indian MSMEs, how to get funding from MSMEs loan, how to get manage our cost for business survival. ये हम 4 पॉइंट को आज डिस्कस करेंगे कि कैसे हम अपने बिजनेस को आगे ले जा सकते हैं. इसके लिए सबसे पहले आता है लोकल फॉर वोकल. पहले देखिए इसको लोकल फॉर वोकल का जो नरेशन दिया गया था, इस नैरेटिव को लाने का मकसद यही था प्रधानमंत्री जी का, क्योंकि अभी तक लोकल को लोग लोअर मानते थे. जब भी आप सामान खरीदने जाते हैं और वो लोकल होता है, जिसका ब्रांड पहली बार सुनते हैं उसका नाम, तो आप कहते हैं यार ये बेकार है, लोकल है. तो इसके साथ अगर हम एमएसएमई को प्रमोट करेंगे तो नहीं चलेगा, क्योंकि हमारे पास, हमारे एमएसएमई के पास इतने ज्यादा इतना फंड नहीं होता है कि हम इस चीज को ब्रांडिंग के साथ लेके आए, इतना हैवी बजट के साथ हम एडवर्टाइज कर सकें, प्रमोट कर सकें. तो इसलिए हमें अपने आप को लोकल को वोकल करना होगा. आप सभी को समझना होगा कैसे होगा. इसके लिए हम अगर देखें कि क्या हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है, क्या बिल्कुल अवेलेबल है. अगर आप अमेजोन पे अभी तक परचेज कर रहे थे या सेल कर रहे थे तो आपको टाटा क्लिक भी आपके सामने है, जो कि सेम उसी तरह से उसी क्वालिटी में काम कर सकते हैं. अब हमें अगर देखना होगा कि कैसे समझे कि कौन सा गुड्स हमें बाहर का है, आउट ऑफ कंट्री है, इंडिया के बाहर प्रोड्यूस किया गया है,
या कौन से इंडिया में है, तो इसके समझने के लिए आपको बार कोडिंग, जो भी आप प्रोडक्ट लेते हैं उसमें आपका बार कोड होता है। Am I audible? Please type yes, yes, yes. So this is 690, 691 and 695, ये चाइना से होता है। अगर 000 से लेके 0019 है तो यूएस और कनाडा से होगा, और हमारे इंडिया से 890 से उसकी बार कोडिंग की जो नंबरिंग होती है वो इससे शुरू होती है। तो आप इसको देख के आप इस चीज को समझ सकते हैं कि ये प्रोडक्ट कहाँ से बना हुआ है। अब जो अगर हम ग्लोबल आपने वोकल करना है अगर लोकल को, तो इसके लिए हमें किसी प्रेशर में नहीं, हमें खुद ही इस चीज को समझना होगा। हमारे जो FMG मान लेते हैं कि उदाहरण के तौर पे अगर FMG प्रोडक्ट कोई आ रहा है तो हम उसमें देखें कि किसका हम सब्स्टिट्यूट ला सकते हैं, जो कि हम फॉरेन ब्रांड है उसको हम इंडियन ब्रांड से रिप्लेस कर सकें, या अगर आप FMG में प्रोडक्शन करना चाहते हैं तो कौन से सा ब्रांड है जो विदेशी ब्रांड है उसको आप इंडिया में प्रोड्यूस करना चाहते हैं जो सेम क्वालिटी और सेम प्राइस में हो। इसके साथ साथ इसके लिए मैं आप सभी को अभी चाहूंगा कि अगर आप करना चाहें तो आप placemygov.in/localaboutlocal पे जाके आप अपना बेसिक इंफॉर्मेशन देंगे तो आपको ये सर्टिफिकेट मिलेगा, जो आप लगा सकते हैं सर्टिफिकेट अपने बिजनेस प्लेस पे और लोगों को भी मोटिवेट कर सकते हैं, क्योंकि ये देखिए इसकी सबकी सहभागिता से ही काम हो सकता है, सबका इसमें साथ होना जरूरी है, तभी हम लोकल को वोकल कर सकते हैं। हम अपने ब्रांड के साथ साथ जो हमारे MSMEs हैं, जो दूसरे ब्रांड है, उनको भी प्रमोट करना चाहिए, उनके भी अच्छे जो भी क्वालिटी है उनको सामने लेके आना चाहिए। अब दूसरा पॉइंट आता है हाउ टू बी पार्ट ऑफ सेल्फ ग्लैंड इंडियन मूवमेंट। जो आपका आत्मनिर्भर भारत प्रोग्राम चलाया गया है, जो ये आप पीछे देखें इस पर बहुत सारी चर्चाएं हो रही थी, तो इसका हम कैसे पार्ट बने, इसके लिए पहले हम अपने ब्रांड को ग्लोबल लेके आना पड़ेगा। यू हैव टू गो एंड सेल योर प्रोडक्ट ग्लोबली। सो इफ यू वांट टू गो फॉर ग्लोबल मार्केट यू हैव टू चेक बिजनेस लीगल स्ट्रक्चर। अभी तक क्या होता है कि हम जब बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो हमें प्रोप्राइटरशिप में शुरू करते हैं, फिर कोई लोग LLP में शुरू करते हैं, कोई लोग प्राइवेट लिमिटेड में करते हैं। अब किसका स्ट्रक्चर कौन सा सुटेबल है ये देखना बहुत जरूरी है। अगर आपका वेंडर बहुत सारे लोग हैं, आप बहुत सारे लोगों के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं या आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो वहाँ पे कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे लीगल कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं जो कि आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। अगर प्रोवाइडरशिप में कर रहे हैं तो हर जगह आपके ऊपर ही जाएगा। प्रोवाइडरशिप में कोई बिजनेस का अलग पैन नंबर नहीं होता, आपका ही होता है, यानी कि आप पर्सनली उससे अटैच हो जाते हैं। तो आप इस चीज को जरूर चेक कीजिए कि क्या आपका बिजनेस स्ट्रक्चर आपके बिजनेस से अलाइन कर रहा है, उसके साथ है वो सही। फिर आता है ट्रेडमार्क। हमें क्या होता है हमारे इंडियन इंडस्ट्री में क्या है कि ट्रेडमार्क को हम ज्यादा महत्व नहीं देते हैं, और हम पहले बिजनेस रजिस्ट्रेशन करते हैं और फिर काम शुरू कर देते हैं। लेकिन आज की डेट में अगर आप अपने ब्रांड को ग्लोबल बनाना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले ट्रेडमार्क लेना जरूरी है, क्योंकि आप अगर ट्रेडमार्क लेंगे तो आपका ब्रांडिंग आपका सिक्योर हो पाएगा। अदरवाइज आजकल बहुत सारे ऐसे प्रोफेशनल हैं जो कि आपके जो ब्रांड पे आप पैसा खर्च कर रहे हैं, जो आप उसको प्रमोट कर रहे हैं, चाहे वो डिजिटली हो या फिजिकली हो, तो उसके उस ब्रांड को आप रजिस्टर नहीं कराएं तो किसी और कोई जो प्रोफेशनल से वो करा लेता है, फिर आपके ऊपर झूठा केस डाल सकता है, तो इस तरह से ये प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए आप अपने ब्रांड अगर आप प्रमोट कर रहे हैं तो पहले देखिए वो रजिस्टर्ड होना चाहिए, उसका जरूर कीजिए। साथ में आपको पेटेंट, अगर आपने कोई नया इन्वेंशन किया है, कोई नया यूनिक प्रोडक्ट लाइन लेके आए हुए हैं, तो आप उसका पेटेंट जरूर कराइए, क्योंकि जब आप ग्लोबल जाएंगे तो बहुत सारे आपके चैलेंजेस होंगे, बहुत सारे आपके कंपटीटर होंगे जिसको आपको फेस करना होगा। इसके लिए आपको लीगली बिल्कुल सिक्योर होना चाहिए। अब उसके बाद में बात करूंगा MSME ग्लोबल मार्ट। यहाँ पे आप देखेंगे कि जब आप अपने प्रोडक्ट को लोकल को वोकल बनाने की बात कर रहे हैं या लोकल को ग्लोबल बनाने की बात करते हैं, तो आपको डिजिटली प्रमोट करना बहुत जरूरी है। यहाँ पे MSME ने, आप यहाँ जाके देखेंगे गूगल पे, आप टाइप करेंगे MSME ग्लोबल मार्ट, ये जरूर ओपन होगा। यहाँ आप अपने प्रोडक्ट को जरूर लिस्टिंग कीजिए। ये बहुत 3000 रुपीज में आपका ये रजिस्ट्रेशन हो जाता है और आप इस चीज को कर सकते हैं। यहाँ जाके रजिस्टर करने के बाद आपको जो भी ग्लोबल टेंडर्स हो गया या फिर लोकल टेंडर हो गया, ये सारे आपको मिलने लगेंगे। आप यहाँ से जस्ट लाइक जैसे इंडिया मार्ट, जस्ट डायल, उसी तरह से है
अगर वहां पे आप जाके परचेज करते हैं तो आपको 1 लाख का आपको पैकेज लेना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे आपको मात्र 3000 में ओपन हो जाएगा। आप अगर आप कर सकते हैं या कोई कंसल्टेंट है वो आप इसको यहाँ पे कर सकते हैं। अब आया जीएम रजिस्ट्रेशन। ये हमारे जो एमएसएमई है इनके लिए बहुत जरूरी है कि आप अगर गवर्नमेंट में टेंडर लेना चाहते हैं, गवर्नमेंट का आप सप्लायर बनना चाहते हैं, तो जीएम में रजिस्ट्रेशन जरूर कराइए। ये आप किसी कंसल्टेंट के थ्रू या आप खुद कर सकते हैं तो कर सकते हैं। इसमें आपकी प्रोडक्ट लिस्टिंग हो जाती है, इसके लिए ट्रेडमार्क जरूरी होता है। अगर ट्रेडमार्क होगा तभी आप अपने प्रोडक्ट का यहाँ लिस्टिंग करा पाएंगे। तो आपको डायरेक्ट आजकल जैसे कोविड प्रोडक्ट है तो कोविड प्रोडक्ट के लिए जो भी गवर्नमेंट एजेंसी हो गई उनको डायरेक्ट यहीं से जीएम से ही वो अपना टेंडर डालते हैं और यहीं से प्रोडक्ट उठा लेते हैं। वो कोई फिजिकल टेंडरिंग की जरूरत आवश्यकता नहीं पड़ती आज के डेट में। तो अगर जीएम रजिस्ट्रेशन आपने अभी तक नहीं किया है तो इस पर जरूर ध्यान दें और कराएं इसका रजिस्ट्रेशन। साथ में जेड, जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट, यानी कि ये 2015 में इसकी शुरुआत की गई थी कि जेड हमारे इंडिया में भी होना चाहिए, क्योंकि जो हमारे जो आप प्रोडक्ट आप प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो आपका प्रोडक्ट लाइन है वो आपको जीरो डिफेक्ट के साथ जीरो इफेक्ट भी डाले हमारे इन्वायरमेंट। जो इन्वायरमेंट है ये बिल्कुल स्वच्छ रहे, इसके इन्वायरमेंट जो फ्रेंडली आपका प्रोडक्ट हो, इसके लिए आप जरूर इस पर इसका रजिस्ट्रेशन कराएंगे। आप जाएंगे अपने प्रोसेस को यहाँ करेंगे, आप जो jet.org पर जाएंगे, यहाँ आपको सारा दिया गया है जो क्या गाइडलाइन है, कैसे होगा, इनकी कैटेगरी वाइज है, वो आप रजिस्ट्रेशन यहाँ पे करा के आप अपने प्रोडक्ट को अपने प्रोसेस को जेड सर्टिफाई कर सकते हैं, जो कि आने वाले दिनों में अगर आप ग्लोबल मार्केट में सेल कर रहे हैं या फिर लोकली कर रहे हैं तो ये बहुत आवश्यक हो जाएगा आपके लिए। फिर आ गया सिंगल पॉइंट रजिस्ट्रेशन। NSIC का के वेबसाइट पे आप जाएंगे, वहां देखेंगे सिंगल पॉइंट रजिस्ट्रेशन कराने के लिए वो प्रोसेस आपको दिया गया है, यहाँ आप जाए कर सकते हैं। अगर इससे करने का फायदा ये होगा कि जो EMD है, अगर आप गवर्नमेंट टेंडर के थ्रू जा रहे हैं, गवर्नमेंट का सप्लायर हैं, तो आपको एक मोटे अमाउंट देना पड़ता है EMD की तरह, वो नहीं देने पड़ेंगे आपको अगर यहाँ पे रजिस्टर्ड है तो। और बहुत सारी NSIC तरह तरह की स्कीम्स लेके आती हैं जो हमारे MSME के लिए बेनिफिट देने वाला होता है, तो आप सिंगल पॉइंट रजिस्ट्रेशन जरूर करा लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं कराया। साथ ही में अभी इसमें कोई है जो MSME सिंगल पॉइंट रजिस्ट्रेशन से रजिस्टर्ड कराए हुए हैं? अगर कोई है तो प्लीज यस लिखिए अपने चैट बॉक्स में। ओके, थैंक यू। अब आया हाउ टू गेट फंडिंग फ्रॉम MSME लोन स्कीम्स। जो हमारा बिजनेस लोन्स है, आपको पता है कि अभी कोविड के दौरान हमारा जो वर्किंग कैपिटल है या जो भी हमारा बिजनेस का जो मॉडल है वो बिल्कुल बर्बाद हो चुका है। हमें सख्त जरूरत है कोई भी हमारे लिक्विडिटी का जो बिजनेस को रन कर सके। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने जो आत्मनिर्भर भारत योजना लाए हुए हैं, जिसमें आपको 3 लाख करोड़ क्रेडिट फ्री ऑटोमेटिक लोन की व्यवस्था की गई है, जैसे देसाई साहब ने भी पीछे अभी डिस्कस किया इसको। इसमें थोड़ा सा मैं प्रकाश डालना चाहूंगा कि ये आपका ये किसके लिए है? अभी जो इन्होंने अभी इनका जो लोन दे रहे हैं ये एग्जिस्टिंग बोरोअर को दे रहे हैं, या जिनका लोन आउटस्टैंडिंग है 25 करोड़ एज ऑन 29 फरवरी तक, अगर जो इनका आउटस्टैंडिंग एग्जिस्टिंग बोरोअर है जो उन्होंने 25 करोड़ तक का लोन ले रखा है उससे ऊपर है उसके लिए नहीं, जो इनके यहाँ तक के लोन ले रखे हैं और जिनका टर्नओवर 100 करोड़ के बराबर है, मतलब उसके नीचे है, यानी कि 100 करोड़ से अगर ऊपर आपका टर्नओवर होता है तो आप MSME में आएंगे ही नहीं। तो ये चूंकि ये जो लोन है ये MSME के लिए है, तो अगर ये आपके इस कैटेगरी में आप आ रहे हैं तो जरूर जाइए और यहाँ पे आप अपने बैंकर से जहाँ पे आपका लोन चल रहा है वो जरूर लीजिए। वो 20% लोन आउटस्टैंडिंग जो भी आपका आउटस्टैंडिंग आज ऑन 29 फरवरी को होगा उसका 20% आपको लोन वो देंगे, जिसमें बहुत सारे आपके जो पेपर वर्किंग है वो करने की आवश्यकता नहीं है। साथ ही में जो 20,000 करोड़ सबनेट डेप्थ की बात की गई है, इसमें एक पास किया गया है इसमें कि ऑपरेशनल जो भी MSME होंगे जो NPA थे 30th अप्रैल 2020 को उनको देंगे, या फिर वो जो स्ट्रेस्ड MSME हैं किसी कारण से ऑटोमोबाइल सेक्टर हो गया या कोई भी ऐसे
सेक्टर हो गया जो किसी कारणवश वो सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाया, बट मतलब जबकि उनके प्रोजेक्ट में दम है वो काम कर सकते हैं, तो उनके लिए भी ये लोन प्रोवाइड किया गया जिसमें 90% गारंटी स्कीम के थ्रू दिया जाएगा, यानी कि जो स्कीम है उसमें दिया जाएगा, और 10% प्रोमोटर्स देंगे। इसका टेन्योर लोन का 10 years का होगा एंड 7 years आपका मॉरेटोरियम पीरियड होगा, 7 years के बाद ही आपको प्रिंसिपल देना होगा, उसके पहले आपको इंटरेस्ट पे करना होगा। तो ये इस तरह से आप इस योजना का भी आप फायदा उठा के अपने बिजनेस में लिक्विडिटी ला सकते हैं। साथ में अभी देसाई साहब ने बताया चैंपियंस बहुत ही बेहतरीन आपका ये पोर्टल है, आप जरूर जाइए। अगर आपको किसी तरह से कोई लोन नहीं दिया जा रहा है, कहीं कोई एमएसएमई स्कीम है जहां आप बेनिफिट नहीं उठा पा रहे हैं, या फिर अगर आप किसी भी डिपार्टमेंट में आपका पैसा फंस गया है, वहां पेमेंट नहीं आ रहा है 45 days से, या कोई कंपनी है अगर आपको 45 days के अंदर में पेमेंट नहीं करती, उससे ज्यादा टाइम हो गया है, तो आप यहाँ जरूर अपने जो शिकायत है वो दर्ज कीजिए और आपको यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा। वो 6 से 7 दिनों के अंदर में इसका रिस्पॉन्स है, ये बिल्कुल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बेस है और ये 61 इसके सेंटर्स अभी तक बना दिए गए हैं। तो ये इसका एक दरकार था हमारे इस इंडस्ट्री में कि इस तरह का कोई पोर्टल नहीं था, इस तरह का कोई ऐसा सेल नहीं था, तो इन्होंने एक चैंपियंस के रूप में लाए हैं जिसका बेनिफिट हमें लेना चाहिए और बहुत क्विक रिस्पॉन्स यहाँ पे हो रहा है। साथ ही में अगर स्कीम की बात करें तो कुछ स्कीम्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। प्राइम मिनिस्टर्स एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम, जहां पे आपको मार्जिन मनी सब्सिडी आपको 50-30% होगा, मैक्सिमम प्रोजेक्ट कॉस्ट यहाँ 25 lakhs तक का है और सर्विस के केस में आपको 10 lakhs का, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग अगर आपकी यूनिट है तो 25 lakh का, अगर आप सर्विस इंडस्ट्री है तो 10 lakh का यहाँ पे गवर्नमेंट से आपको सुविधा मिल सकता है लोन का। साथ में आपको 90% ये जो प्रोजेक्ट कॉस्ट आपका जो होगा जो 25 lakhs या फिर 10 lakhs, इसका 90-95% प्रोजेक्ट कॉस्ट फाइनेंस बाई बैंक के द्वारा आपका फाइनेंस किया जाएगा। साथ ही में अगर आपका जो मुद्रा यूनिट है या फिर पीएमजी जो पहले आपने लिया हुआ है 25 lakh के प्रोजेक्ट का, अगर वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है और आपको और लोन की आवश्यकता है, आपको एक्सपेंशन करना है, अपने बिजनेस को आगे बढ़ाना है, टेक्नोलॉजी अपग्रेड करना है, तो आपके लिए सेकेंड लोन फॉर अपग्रेडेशन ऑफ एग्जिस्टिंग एमई पीएमई जीपी लोन में आप जा सकते हैं। यहाँ पे आपको 15% सब्सिडी भी दी जाएगी, साथ में 1 crore तक का आपका लोन है अगर प्रोजेक्ट कॉस्ट आपका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है और आपका सर्विस है तो 25 lakh तक, तो यहाँ आप इस चीज के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इसके जो आप जाएंगे चैंपियंस में ही जाके आप देख सकते हैं जहाँ पे स्कीम्स का सेक्शन है, वहां पे इस चीज को डिटेल में आप जाके स्टडी कर सकते हैं। साथ में आपको क्रेडिट गारंटी स्कीम्स फॉर एमएसएमई एंटरप्राइज के लिए, जिसका हम शॉर्ट में बोलते हैं CGTMSE, ये है 2 crore तक का लोन अगर आपको चाहिए तो ये विदाउट कोलैटरल सिक्योरिटी या थर्ड पार्टी गारंटी के साथ आपको दिया जाएगा, जिसमें आपके बिहाफ पे बैंक को गारंटी जो ट्रस्ट है CGTMSE वो आपको देगी आपके बिहाफ पे और आप यहाँ पे लोन इसके तहत ले सकते हैं। इसके अप्लाई करने के लिए आप जाएंगे, यहाँ पे डिटेल दिया गया है, आपको ऑनलाइन जाके 59mint.com के थ्रू या आप फिजिकल भी गवर्नमेंट में इस योजना के तहत आप अप्लाई कर सकते हैं अपने लोन। फिर आता है सेकेंड इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम फॉर MSMEs 2018, इसमें आपको 2% आपको इंटरेस्ट की सब्सिडी दी जाएगी, 2% इंटरेस्ट कम कर दिया जाएगा इसमें एग्जिस्टिंग एंटरप्रेन्योर्स और एस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर्स के लिए है ये। इसमें फ्रेश एंड लोन या फिर इंक्रीमेंटल भी लोन दिया जाएगा 1 crore तक का। फिर आता है आपको क्रेडिट लिंक कैपिटल सब्सिडी कंपोनेंट, जहां अगर आपका कोई टेक्नोलॉजी चेंज करना है, कोई अच्छी क्वालिटी का आपका कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर करना है तो आपको यहाँ पे ये बेनिफिट देगा, 1 crore तक का आपका प्रोजेक्ट कॉस्ट होना चाहिए, इसमें 50% सब्सिडी भी है जो कि आपको 15 lakh तक का हो सकता है। अब सेकेंड आपको 6th point हो गया MSME टेक्नोलॉजी सेंटर, जैसे बहुत सारे हमारे MSMEs होंगे जिनको एग्जिस्टिंग जो उनका टेक्नोलॉजी सेंटर है या फिर डाई मोल्ड या फिर लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का जो भी इक्विपमेंट यूज करते हैं उसके लिए अगर आपको कुछ जरूरत है या फिर CAD
जेएम पोर्टल पे भी, सॉरी जो आपका चैंपियन पोर्टल है वहां आप दे सकते हैं, इसकी डिटेल आपकी वहां पे मिल जाएगी। अब आया हाउ टू मैनेज योर कॉस्ट टू सर्वाइव योर बिजनेस। देखिए कॉस्ट आज के कोविड के में कॉस्ट बहुत ही Also to all our attendees, please type the specific questions in the Q&A section and not on the chat box, because it gets very confusing if all the questions and the responses are in the chat box combined. So please make sure that you type the questions in the Q&A section that we have. Okay, I'm audible now? Yes, you're audible. Okay, thank you. So you have to check unnecessary expenses. अगर कोई unnecessary expenses है जो कि आपको कट करना चाहिए वो जरूर कट कीजिए। आपको पता है 80-20 principles को जरूर फॉलो कीजिए अगर आपके बिजनेस में है। आपको पता है कि जो आपके 80% revenue है वो 20% inputs से आते हैं, तो आपको हाईलाइट करना पड़ेगा कि 20% inputs कौन कौन से हैं, उसको आप जरूर हाईलाइट कीजिए और उस पर ज्यादा फोकस कीजिए। साथ में जो ट्रेडिशनल एडवर्टाइजमेंट है उसको बंद कीजिए, अगर कोशिश करें तो मिनिमाइज कर सकते हैं, क्योंकि जैसे हमारा एमएसएमई पोर्टल है, एमएसएमई ग्लोबल मार्ट है, उसका यूज करें, वहां पे आपको 3000 में हो जाएगा, जो कि आप अगर प्राइवेट में जाते हैं तो वहां पे 1 लाख के करीब का पैकेज लेना पड़ेगा। तो ये आप इस चीज को जरूर ध्यान रखें। लुकअप इन द क्लाउड, अगर आपका कोई ऐसा सॉफ्टवेयर है जो क्लाउड से काम हो सकता है तो क्लाउड पे जरूर मूव कर जाए, क्योंकि जो आपका डेस्कटॉप बेस्ड सॉफ्टवेयर होता है वो बहुत ही महंगा होता है। अगर मैं बात करूँ अकाउंटिंग का, अगर टैली आप लेते हैं सपोज, तो टैली आपको 25,000 के करीब में आएगा, लेकिन अगर आप वही क्लाउड बेस्ड कोई सॉफ्टवेयर लेते हैं जैसे क्विक बुक, तो आपको 2,500 में आ जाएगा। तो उस तरह से आप ऑप्शन देख सकते हैं अपने बिजनेस में कहाँ कहाँ हम कॉस्ट को कट कर सकते हैं। साथ ही में अगर आप वर्चुअल मीटिंग करें तो ज्यादा बेटर है, जैसे हम जूम पे बैठ के आज सेमिनार ले रहे हैं, इसी तरह आप अगर मीटिंग कर सकते हैं वर्चुअल तो आप जरूर करें, ताकि आपका ट्रेवलिंग कॉस्ट के साथ साथ आपका टाइम का भी सेव होगा और आप इस चीज को इफेक्टली यूटिलाइज कर सकते हैं अपने बिजनेस को सर्वाइव करने के लिए। साथ ही में पूल परचेज पावर, आप अगर एमएसएमईज हैं, एक ही प्रोडक्ट ला रहे, 2-3 लोग लाते हैं तो एक साथ लेके आए, ताकि आपका जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है या जो बल्क डिस्काउंट का है वो आपको फायदा मिल सके। पहला बात हो गया कि पहले होता था बल्क परचेज करना चाहिए ताकि आपको प्राइस अच्छा मिले, लेकिन इसके साथ साथ आपको फंड भी यहाँ बहुत ज्यादा ब्लॉक होता है, तो आपको चेक करना पड़ेगा कि आपका इन्वेंट्री कैसा परफॉर्म कर रहा है, कितना होल्डिंग पीरियड है आपका इन्वेंट्री में। अगर होल्डिंग पीरियड ज्यादा है तो आप बल्क में परचेज ना करें, जैसे रिक्वायरमेंट हो वैसे परचेज करें, क्योंकि आज की डेट में फंड आपको बचा के रखना बहुत जरूरी है, कि फंड अगर एक बार आपका चला गया तो फिर उसको रिकवरी करने में मुश्किल होगी। साथ में अगर आप सेल ऑनलाइन सेल कर सकते हैं, जैसे कि मैं बताया आपको जेम पोर्टल है, एमएसएमई मार्ट है, तो वहां पे अपने प्रोडक्ट को जरूर लेके आइए। रिस्ट्रक्चर योर लोन्स, अगर आपका लोन एग्जिस्टिंग लोन किसी बैंक से चल रहा है तो आपको पता है कि मोरेटोरियम भी आरबीआई ने अनाउंस किया है, तो अगर उसका बेनिफिट ले सकते हैं जरूर लीजिए। अगर आपका बैंकर से अच्छा आप जाके मिलिए, वहां उनसे इंटरेस्ट ऑफ रेट के लिए आप बात कर सकते हैं, क्योंकि अभी सबको पता है कि जो इंडस्ट्री है वो बहुत ही स्लो डाउन है, तो आप रिस्ट्रक्चर कर सकते हैं अपने लोन को। साथ ही में आपको ट्रेजरी मैनेजमेंट, कई बार क्या होता है कि अब मैं देखता रहता हूँ जब मैं ऑडिट में जाता हूँ या कहीं भी, तो वहाँ पे कैश, उनके जो लिक्विडिटी है, जो कैश है या बैंक में पैसे जो करंट अकाउंट है वहाँ ज्यादा होता है, जिसके कारण उसका इंटरेस्ट का लॉस होता है। तो आप अगर आपके पास फंड सरप्लस में है तो शॉर्ट टर्म कोई प्लानिंग कीजिए, इन्वेस्ट कीजिए,
या फिर स्विफ्ट आपको स्विफ्ट अकाउंट होता है जो कि एफडी में कन्वर्ट हो जाता है ऑटोमेटिक जब चाहेंगे आपको वापस आता है, तो जरूर आप बैंकर से बात करें और वहां अपने इसका मैनेज ट्रेजरी मैनेजमेंट जरूर करें। साथ ही में कुछ एमएसएमई स्कीम्स हैं जो कि आपको ऑपरेटिंग कॉस्ट को मैनेज करने के लिए आवश्यक है। जैसे अगर आप क्लस्टर डेवलपमेंट करना चाहते हैं, जैसे आप ऐसा कोई टेक्नोलॉजी है, जैसे मान लीजिए टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बात करें तो उनमें जापानीज टेक्नोलॉजी के बहुत सारे मशीन आते हैं जो कि बहुत कॉस्टली होता है। कोई एक एमएसएमई अगर लेके आएगा तो बहुत दिक्कत होगी, उसके फंड बहुत चाहिए होंगे। तो अगर इस तरह के लुधियाने में और जगह बहुत सारे क्लस्टर्स बने हुए हैं जो स्पेशल पर्पज व्हीकल बना के, जैसे हम 4-5 लोग मिल गए और हमने स्पेशल पर्पज व्हीकल बना लिया और फिर हमने उसका प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाया, कॉमन प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाया, जैसे 20 करोड़ तक का अगर है तो उसमें 90% गवर्नमेंट देती है। आप एक जगह एक प्लेस पे आप अपना इस्टेब्लिश कर दीजिए और सब लोगों का उसमें जो भी गुड्स होंगे वहाँ प्रिपेयर होंगे, तो जनरल से जो उनका कॉमन कॉस्ट होगा उस पे। तो इस तरह से आप अपने एमएसएमई में क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम का भी हिस्सा बन सकते हैं। प्रोक्यूरमेंट एंड मार्केटिंग सपोर्ट, अगर आपका कोई भी मार्केटिंग के लिए अगर आप ट्रेड फेयर करना चाहते हैं या आप कहीं डोमेस्टिक ट्रेड फेयर में भी भाग लेना चाहते हैं या फिर फॉरेन में भी जाना चाहते हैं तो आपको एक बजट के साथ जाना पड़ेगा। आपको एमएसएमई डिपार्टमेंट के थ्रू मूव करना चाहिए। आपको यहाँ पे जैसे क्लास मेट्रो या क्लास ए सिटीज है वहाँ पे 1 लाख का और क्लास 1.5 लाख का एंड 1 लाख जो क्लास बी सिटीज है वहाँ पे आपको दिया जाएगा। साथ में अगर डिजाइन क्लिनिक्स फॉर डिजाइन एक्सपर्टाइज थ्रू एमएसएमई के लिए अगर आप कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको 75% माइक्रो के लिए, 60% एमएसएमई के लिए जिसका प्रोजेक्ट कॉस्ट आपका 40 लाख का है तो वो आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल सकता है। डिटेल में मैं फिर बता रहा हूँ कि आप जाएंगे आपको ऑनलाइन सारा ये मिल जाएगा, चैंपियंस के पोर्टल पे ही मिल जाएगा। इसमें 75% जिसका कॉस्ट 1.5 लाख फॉर फाइनल ईयर्स है, जो इसका रेकरिंग कॉस्ट होता है एक्सपेंसेस, वो भी एमएसएमई डिपार्टमेंट के थ्रू आपको रिम्बर्स किया जाएगा। साथ ही में अगर डिजिटल एमएसएमई टेक्नोलॉजी सपोर्ट अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पे भी आपका एक डिजिटल एमएसएमई करके एक स्कीम है जिसका आप बेनिफिट ले सकते हैं। अवेयरनेस ऑन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, जैसे मैं बताया कि ट्रेडमार्क बहुत जरूरी है, पेटेंट रजिस्ट्रेशन कराना बहुत जरूरी है। तो अगर इस तरह से आप कर रहे हैं तो आपको इंडियन पेटेंट करा रहे हैं तो आपको 1 लाख तक का आपका रिम्बर्समेंट एमएसएमई के थ्रू हो जाएगा। साथ में अगर फॉरेन पेटेंट आपके पास है, करवाया है आपने, अगर उसमें एक्सपेंस हुआ है तो 5 लाख तक का आपका गवर्नमेंट बियर करेगी। साथ में ट्रेडमार्क अगर आपने कराया है तो 10,000 रुपीज तक का आपका ट्रेडमार्क भी यहाँ पे अवेयरनेस ऑन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में आपको रिम्बर्स हो जाएगा। GI जोर पर इंडिकेटर्स रजिस्ट्रेशन अगर आप कराते हैं तो 2 लाख तक का आपका यहाँ पे रिम्बर्समेंट का व्यवस्था की गई है। साथ में एक्सपोर्ट मार्केटिंग प्रमोशंस, अगर आप बाहर जाके इंटरनेशनली आप अपने ब्रांड को प्रमोट करना चाहते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे ट्रेड फेयर लगे रहते हैं, अगर वहाँ जाना चाहते हैं तो वहाँ भी आपको गवर्नमेंट के एमएसएमई डिपार्टमेंट के थ्रू अगर जाते हैं तो वहाँ रिम्बर्समेंट मिलता है और आप अपने कॉस्ट को कम कर सकते हैं। इसके साथ बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, थैंक यू। ये वी कैन स्टार्ट Q&A सेशन नाउ। सोनाली, आर यू हियर मी? यस, आई कैन हियर यू। या वी कैन स्टार्ट Q&A सेशन। या जस्ट अ सेकंड। राइट, सो द फर्स्ट क्वेश्चन I would like to take up, the question says, it's from Honor 9 Light, and the question says, if I have already registered as small due to revised turnover criteria, do I have to reapply as medium and get new certificates? No, if you have already registered, then no required to get again registration. आप एक बार registration करा लिए तो ठीक है, अगर आप पहले cover नहीं हो रहे थे, जैसे पहले तो क्राइटेरिया था केवल प्लांट एंड मशीनरी पे था, टर्नओवर पे नहीं था, तो बहुत सारे एमएसएमई उसके बाहर थे। तो अगर आप बाहर थे और आप न्यू डिफिनेशन में आ रहे हैं तो आप जरूर कराएं, जो पहले करा चुके उनको अगेन कराने की जरूरत नहीं। सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मिस्टर वरुण, ही सेज, डू बैंक्स एंड अदर लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस
recognize or take interest in granting MSME loans for patented products? If yes, how do we convince the banks for a reduced rate of interest for such innovations? Okay. First, you have to prepare your projections. कि कैसा आपका प्रोजेक्ट है, किस तरह से आप परफॉर्म कर रहे हैं. क्योंकि COVID-19 में आपका बहुत स्लो डाउन हुआ है, तो इसके कारण आपका जो भी टर्नओवर है वो डीप हुआ होगा. तो इसके साथ उनको बता सकते हैं अपने प्रोजेक्ट को, पीछे का जो आपका अगर पहले से परफॉर्मेंस आप अच्छा कर रहे हैं तो उनसे करके आप इस चीज को मैंने बताया ना कि आपको लोन के लिए आप उसमें रिस्ट्रक्चर कर सकते हैं, रिड्यूस लोन के लिए आप उसको नेगोशिएट कर सकते हैं. क्योंकि उनको ये भी प्रेशर है कि अगर MSME काम नहीं की या अगर टर्नओवर रिवाइव नहीं हुआ तो हमारा जो एग्जिस्टिंग लोन है वो भी NPA हो जाएगा. तो आप ब्रांच मैनेजर भी सपोर्टिव आएगा आपके लिए, आपको जाके बात करेंगे तो जरूर आएगा. नेक्स्ट वन प्लीज. राइट, ग्रेट. सो द नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव फ्रॉम मिस्टर अनुभव कुमार. ही इज आस्किंग व्हाट इज द इंटरेस्ट रेट फॉर CGT MSE. इंटरेस्ट रेट इज बेसिकली वेरी अबाउट 10 to 12. इसमें आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट वो डिपेंड करता है प्रोजेक्ट के ऊपर और आपका बैंकिंग कैसा है, टर्नओवर कैसा है, इस पे नेगोशिएट होता है. कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड रेट नहीं है, लेकिन मिनिमम आपको 8 से लेके और 12 के बीच में वैरी करता है. इसमें आपको 2% सबवेंशन भी, अगर आप स्कीम में जाएंगे तो गवर्नमेंट भी 2% वहां पे सब्सिडी देती है इंटरेस्ट में भी, अगर उस स्कीम में जाते हैं. So the next question is from Christy, and the question is, if your CIBIL score is low, then can you get a MSME loan or a Mudra loan? Pardon, this is low. If the CIBIL score is low, then can we get MSME loan or Mudra loan? Yes, but depend karta hai ki aapka CIBIL score kitna kharab hai. Agar aapka 6 se upar hai, तो ठीक है. साथ में सिविल के साथ साथ आपका जो परफॉर्मेंस है बिजनेस का वो भी बहुत बेहतरीन होना चाहिए. अगर वो दोनों है तो आपको मिलेगा. जैसे कि आप देखा कि जो हमारे स्टेस्ट MSME है या फिर जो NPA MSME है उनको भी लोन देने की बात की गई है जो हमारा आत्मनिर्भर भारत में आया हुआ है. तो इस तरह से अगर आपका प्रोजेक्ट बढ़िया है, आप काम पीछे अच्छे किए हुए हैं, तो वो आपको हो सकता है कि आपको मिल जाए. खासकर अगर आप पहले से अगर लोन लिए हुए हैं तो आपके लिए तो गवर्नमेंट ने 20,000 करोड़ का किया ही है व्यवस्था कि आप उसमें ले सकते हैं. लेकिन ये क्राइटेरिया है, सिविल तो होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए. सिविल में प्रॉब्लम अगर होता है तो दिक्कत आएगी, लेकिन ये कोशिश कीजिए कि अगर सिविल जल्दी इंप्रूव हो जाए तो ज्यादा बेटर है. अगर नहीं हो पा रहा तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट के साथ आप जाएंगे, नेगोशिएट करेंगे तो कुछ बात बन सकती है. राइट. सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मिस्टर वरुण अगेन. ही इज आस्किंग हाउ डू यू क्लेम रीइंबर्समेंट फॉर पेटेंट. ओके, you can go to the website champions or msme.gov.in. वहाँ जाके एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पे जाएंगे तो ऑटोमेटिक आप चले जाएंगे जो इनका पोर्टल है ट्रेडमार्क और पेटेंट के लिए. वहाँ आप जाके रजिस्टर कीजिए, जो भी उनकी रिक्वायरमेंट है डॉक्यूमेंट्स है वो प्रोवाइड कीजिए, जो भी आपके एजेंसी है जिससे आपने लिया है उसके ओरिजिनल्स बिल चाहिए होंगे, आपके पेटेंट्स किस तरह के हैं, क्या रजिस्ट्रेशन है, वो सारा आपको वहाँ पे डिटेल मिल जाएगा. क्या क्या उनकी चेकलिस्ट है उसके साथ आप जाएंगे तो ऑनलाइन अप्लाई हो जाएगा. Right. So the next question is from Mr. Maroonj. He is asking, are there any subsidies or government help for MSMEs in the green, which is environmental friendly product shape, either in setting up loans or in working capital loans? इसके लिए कोई आप ये देखना पड़ेगा कि आपका कौन सा, जैसे मैंने बताया प्रधानमंत्री रोजगार योजना भी है. प्रधानमंत्री रोजगार योजना में आपको एम्प्लॉयमेंट रोजगार योजना जो कि आप देखेंगे PMEGY, उसमें आप जाएंगे तो अगर 25 लाख तक का लोन का वहाँ व्यवस्था की गई है. अगर आपका जो छोटे सिटीज के लिए ज्यादा प्रिफरेबल है वहाँ आप जाके जो भी MSME डिपार्टमेंट है वहाँ ये बात करेंगे, या ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं आप तो वहाँ जाए कर सकते हैं. साथ में अगर आपका प्रोजेक्ट अगर 2 crore के अंदर में आता है तो आप CGT MSME के लिए 9.com में जाके अप्लाई कर सकते हैं. यहाँ इस तरह से आप इसको कर सकते हैं. स्पेशल कोई इसके लिए सब्सिडी नहीं है, लेकिन हाँ अगर आपने कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, जैसे कोई प्रोजेक्ट आप लगा रहे हैं उसमें जो प्लांट मशीनरी आ रही है जो इस तरह के इन्वायरमेंट के लिए सही है, तो आप यहाँ पे अलग कैपिटल के लिए जो स्कीम है वहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं. The next question is from Mr. Jeet Rawal.
He's saying that we are in travel business. Is it possible to get a loan and on what basis and how much loan can we get? Okay, basically जो ट्रांसपोर्टेशन बिजनेस है वो काफी इफेक्टिव इफेक्ट हुआ है इसमें आपके COVID-19 के तहत, जिससे बहुत सारा बिजनेस स्लो डाउन हुआ है. तो इसमें थोड़ा सा मुश्किल होगा कन्विंस करना कि हम कैसे रिवाइव करते हैं अपने बिजनेस को. लेकिन आपके लिए अगर आप छोटा लोन लेना चाहते हैं तो मुद्रा लोन आप ले सकते हैं, तरुण मुद्रा लोन या फिर किशोर लोन में आप जा सकते हैं जो 10 लाख तक का होता है. तो इस तरह से अगर आपका पीछे का परफॉर्मेंस बढ़िया रहा है तो आप जरूर अप्लाई कर सकते हैं अपने इसमें. साथ में ये बता दूं, अगर आपको बैंक में जा रहे हैं तो MSME ब्रांच में जाइए. कोई भी लोकल जो सर्विस ब्रांच होता है जहाँ पे आप अकाउंट ओपन करते हैं, लोकल ब्रांच होता है, वहां ना जाए, क्योंकि उनको इसके बारे में नॉलेज होता ही नहीं है. आपको MSME ब्रांच में जाके बात करना चाहिए. So the next question is from Ashwini Sharma. He says, hello sir, we are handicrafts trader and would like to know if we have Udyog Aadhaar number, then can we get the subsidies for the domestic trade shows? Do we have to do something else in MSME registration portal? Yes, you can. You can go to msme.gov.in. वहाँ आप जाके जो आपको मैंने बताया जो एग्जीबिशन है लोकल एग्जीबिशन के लिए वहाँ पे स्कीम है, वहाँ जाके अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं. आप कौन से एग्जीबिशन में जा रहे हैं उसका क्या, उसका सारा आपके पास डिटेल होना चाहिए तो आप अप्लाई करेंगे. साथ में आप जाके जो भी MSME डिपार्टमेंट में है वहाँ जाके जरूर मिले. अगर किसी तरह से कोई हेल्प नहीं दिया जा रहा है तो आपको चैंपियंस में जाके अपने ग्रीवेंसेस को रजिस्टर करना चाहिए. Right. So the next question is from Shashi Kumar. He says, I want to start a new online education company. How can I apply for a loan? Okay. First, you have to prepare your project report. Because if you want to start your new project, then you have to prepare 5 years project report with all details. Jaise ki आपका जो प्रमोटर्स हैं, जो उसके ओनर्स हैं, उनका क्या क्वालिफिकेशन है, उनका क्या बैकग्राउंड है, प्लस आपका क्या विजन है, कितना आपका मार्जिन आएगा, क्या प्रॉफिट आएगा, कितने लोगों को पढ़ाना चाहेंगे. इस तरह से आप प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाइए. बना के आप MSME के जो ऑफिसर्स हैं वहाँ डिस्कस कर सकते हैं. अगर आप छोटे शहर में हैं तो वहाँ पे जो खादी उद्योग भंडार है उनका जो ऑफिस है वो MSME को रिप्रेजेंट करता है, तो वहां जाके आप बात कर सकते हैं, प्रोजेक्ट उठा सकते हैं. और साथ में जो शेड्यूल कमर्शियल बैंक है वहां भी आप बात कर सकते हैं. क्वेश्चन इज फ्रॉम मिस्टर अनुराग गांधी. ही इज सेइंग, कैन वी अपग्रेड आवर MSME लाइसेंस फॉर न्यू एक्टिविटीज इन लियू ऑफ द करंट सिचुएशन एंड फॉर न्यू वेंचर स्टार्टअप, हुम डू आई कॉन्टेक्ट एंड वेयर? इफ योर ऑर्गेनाइजेशन सेम, जैसे मान लीजिए मैंने कोई ऑर्गेनाइजेशन सेम ही रखा है और उसमें हमने नए एक्टिविटी हमने नया शुरू कर दिया है, तो हम अमेंड कर सकते हैं अपने जो भी आपके पास आधार उद्योग है उसको आप अमेंड कर लीजिए. लेकिन अगर आप अलग अलग कोई वेंचर शुरू कर रहे हैं तो फिर आपको अलग लेना पड़ेगा. लेकिन जब आप MSMEs में जाएंगे तो एक आधार पे एक ही होता है, तो आपको उसी में एड ऑन करना पड़ेगा. जो भी उसमें एक्टिविटी है वो आप एड ऑन कर सकते. Great. So the next question is from Mr. Abhay Gupta. He's saying that we have so far not availed any MSME loan. I have now approached my principal bankers at Kotak for the collateral free loan announced by the Government of India. The bank claims they can only release 20% of existing limits as extra fund under the new scheme. Where do people like us go to raise funds and sail through this COVID nightmare? Okay, sure. ये जो बैंक बोल रहे हैं कि 20% ही देंगे, बिल्कुल सही कर रहे हैं. क्योंकि अभी जो आपका स्कीम आया हुआ है वो एग्जिस्टिंग ब्रोअर के लिए है. यानी कि अगर आपने जो लोन लिया हुआ है वो भी जितना होगा स्टैंडिंग आपको 29 फरवरी को होगा उसी का वो 20% देंगे. तो अभी गवर्नमेंट की तरफ से न्यू फ्रेश लोन के लिए इस तरह की व्यवस्था नहीं की गई है, अभी उस पर काम चल रहा है. तो अभी तक के लिए तो उनके पास यही गाइडलाइन है, तो वो यही करेंगे. Okay, so the next question is from Mr. Suresh Babu. He is asking that I want to start a vending machine manufacturing. How to register on MSME? Yeah, you can go easily at msme.gov.in and you can put your Aadhaar number and all details. आपको बहुत ही इजी से बहुत अच्छे से आपको यहाँ रजिस्टर हो जाएगा. कोई बहुत इसमें टेक्निकल रिक्वायरमेंट की जरूरत नहीं है, आप इजीली कर सकते हैं. अगर किसी तरह कोई प्रॉब्लम है
तो आप किसी भी कंसल्टेंट से भी ले सकते हैं। एमएसएमई जो रजिस्ट्रेशन करने के लिए ऐप में दो लोग होंगे, सर्विस प्रोवाइडर होना चाहिए या फिर मैन्युफैक्चरर होना चाहिए, ट्रेडर नहीं हो, ट्रेडर को एमएसएमई के डेफिनेशन में नहीं रखा गया, तो इसलिए इस इन दोनों को आप इसमें अगर कवर करते हैं तो आप कर सकते हैं। आप पहले कोई भी इंटर आपका जो भी ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, उस नाम को जरूर लीजिए। अगर प्रोवाइडरशिप कर रहे हैं तो आप ही आपके ही आधार पे वो रजिस्टर्ड होगा, लेकिन आप कोई ना कोई एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम सोच लीजिए और वो वहाँ पे जरूर डालिए, उसी के साथ आप अपना बैंक अकाउंट करंट अकाउंट खोल लेंगे और बिजनेस शुरू कर सकते हैं। राइट, so the next question says that they, someone already has a housing loan with nationalized bank, can they go now for the MSME loan for their startup business? बिल्कुल, देखिए आपने जो लोन लिया हुआ है वो होम लोन अलग हो गया, बिजनेस लोन से अलग हो गया, तो आप बिजनेस लोन के लिए जो भी आपके बिजनेस लोन के लिए क्राइटेरिया है, प्रोजेक्ट रिपोर्ट है, जो फाइनेंशियल से वो लेके जाएंगे तो आपको होगा। अब आपका जो अगर आप प्रोवाइडरशिप में है और होम लोन है और वो सही से सर्विस नहीं हुआ है, यानी कि वो एनपीए हो गया है किस तरह है, तो आपको क्रेडिट स्कोर अच्छा नहीं होगा तो दिक्कत आएगी, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं। Following up on Mr. Abhay's question about the 20% on existing loan scheme, he is saying that if we do not have any loan so far, then what happens? So you have to go another scheme of MSME, just like जैसे मैं बताया प्रधान मंत्री employment generation program है, वहाँ आप जाके कर सकते हैं। जो आपके 59minute.com है वहाँ आप जा सकते हैं। अब अगर 59minute.com में जाएंगे, अगर आप कर सकते हो ठीक है, या किसी प्रोफेशनल्स को आप हायर कीजिए, वो आपके बिहाफ पे आपके जीएसटी, आपके जो आईटीएस फाइल हुए हैं उस पर ऑटो अप्रूवल आ जाता है, और उसके साथ साथ आप एमएसएमई ब्रांच में जाइए तो आपको लोन फ्रेश अप्लाई हो जाएगा और वो मिल भी सकता है। And another follow-up question on this by Mr. Viresh Sethi. He is asking regarding the 20% additional loan under MSME. Is it only for working capital, or if the owner has term loan to purchase property or home loan, will that also be eligible under 20% additional scheme? No. This is only for business loan. ये आपको property या फिर house loan के लिए नहीं है। Government ने जो 20% scheme दिया है वो आपको MSME को survival के लिए दिया है। इसमें आपको liquidity generate करना है business के लिए, तो अगर आप लेते भी हैं तो please इस चीज को आप अपने बिजनेस में यूज कीजिए, ना कि इसको डाइवर्ट कीजिएगे तो आपको दिक्कत आएगी बाद। राइट, सो वन मोर क्वेश्चन वी हैव, द क्वेश्चन इज आई एम रजिस्टर्ड अंडर एमएसएमई एंड यस सॉरी द क्वेश्चन सेज आई एम रजिस्टर्ड अंडर एमएसएमई एंड हैव अमाउंट टू रिकवर फ्रॉम अदर यूनिट हु आर आल्सो एमएसएमई रजिस्टर्ड, कैन आई गेट द रिकवरी? Basically, it's pardon. Repeat, please. Registered under MSME, and they want to recover an amount from someone who's also registered under MSME. Yes, you can go. You can go to Champion Portal. Basically, MSME के लिए जो ज़्यादातर stuck होता है, वो आपके जैसे जो government department हो गया, या फिर आपको PSU bank, PSU industries हो गई, वहाँ पे आपका स्टॉक होता है, तो उसके लिए भी है। साथ में अगर आपको किसी तरह से कोई भी अगर एग्जिस्टिंग MSME है वो भी आपको नहीं दे रही है, तो आप जरूर चैंपियन पोर्टल में जाइए, वहाँ पे आपको उसका सॉल्यूशन मिलेगा। वहाँ पे आप क्लेम कीजिए करेंगे तो अगर 45 डेज के बाद आपको लोन नहीं आता है, जो आपका अमाउंट है वो रिकवर नहीं होता है, आपने उस पे नोटिस दे रहे हैं, उनको रिमाइंडर दे रहे हैं, पेमेंट नहीं कर रहे हैं, तो आप वहाँ जरूर जाइए। आपको आपके बिहाफ पे MSME डिपार्टमेंट कुछ फीस होता है 2000 या 2500 पर केस के अनुसार, वो आपके यहाँ पे एडवोकेट अपॉइंट करते हैं और आपके ये वो लोन रिकवरी काम करते हैं। राइट, सो वी जस्ट टेक अप द लास्ट 2-3 क्वेश्चंस नाउ सिंस वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। सो वन क्वेश्चन वी हैव फ्रॉम मिस्टर राहुल, ही इज आस्किंग हाउ कैन आई गेट अ प्रोजेक्ट प्रोफाइल बुक एट माय प्लेस इन गोरखपुर उत्तर प्रदेश since there are no MSME centers in my city. Okay, first you have to go to MSME portal. बहुत सारे स्कीम ऐसे हैं जो कि आपके ऑनलाइन ही मिल जाएंगे, और साथ में आप जरूर पता कीजिए कहीं ना कहीं गोरखपुर में खादी ग्राम उद्योग करके कोई ना कोई डिपार्टमेंट होगा जो कि MSME को रिप्रेजेंट करता है। वहाँ आपके ग्लोबल जो चैंपियंस है उसका भी सेंटर वहाँ बनाया गया है,
तो आप जरूर चेक करेंगे, वहां आपको अवेलेबल कोई ना कोई ऐसा बॉडी होगा जो कि आपको रिप्रेजेंट कर रहा होगा एमएसएमई के लिए। आप अगर किसी किसी भी योजना में आपको अपने को रजिस्टर करना चाहते हैं तो ऑनलाइन हो सकता है, उसके टोल फ्री नंबर भी है, आप वहां भी बात कर सकते हैं जो आपको मदद करेंगे। अगर किसी तरह का और ही परेशानी है तो आपका चैंपियन पोर्टल पे जो उनका कॉल सेंटर है वहां बात कर सकते। One more question we have from Mr. Sridhar. He's asking that basically his wife is planning to start a customized tailoring business. She's a housewife, but can she avail MSME loans or any other guarantee is required for that? Yes, आप देखेंगे आपको generally महिला को entrepreneur को promote करने के लिए सारे scheme में special category में रखा गया है, चाहे वो प्रधानमंत्री ग्रामीण विकास योजना है या फिर प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है, ये सब में भी आपको स्पेशल कैटेगरी में रखा गया है, तो आपको जरूर यहाँ बेनिफिट मिलेगा। आप एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाइए या कोई प्रोफेशनल को से बात कीजिए, एक डिजाइन करके प्रोजेक्ट रिपोर्ट आप जरूर बात करेंगे, आपको फायदा होगा, आपको लोन जरूर मिलेगा। Mr. Suresh Babu is asking, retail sector comes under MSME. If so, how does equity work in that case? Retail sectors. Okay. Retails में आप अगर trading कर रहे हैं, तो trading नहीं आएगा MSME में। आपको manufacturer या फिर service industry ही इसमें आएगा। MSME में जो आपके trader होते हैं वो शामिल नहीं है। अगर आप manufacturer हैं या packer या repacker हैं, जैसे आपने कोई सामान लाया और उसको रीपैकिंग कर रहे हैं और तब सेल कर रहे हैं, तो आप मैन्युफैक्चरिंग में आ सकते हैं और वहां जाके आप ट्रेडमार्क ले लीजिए, ट्रेडमार्क के साथ साथ आप जेम्स में या अदर पोर्टल में रजिस्टर्ड हो जाइएगा, तो आपको एमएसएमई के बेनिफिट मिलेगा। राइट, सो वन सेकंड लास्ट क्वेश्चन वी विल जस्ट टेक अप, द क्वेश्चन इज इट बेटर टू गो फॉर कैपिटल देन बैंक लोन्स फॉर स्टार्टअप्स एंड एमएसएमईज? And also, during this COVID time, many companies are not able to pay. According to you, should people wait and trust on their company, or being an employee, should they look for new opportunities? Basically, it depends upon the nature of business. आप किस business में हैं और क्या किस तरह से कौन से industry से आप relate करते हैं वो देखना पड़ेगा। कुछ industry है जो बहुत जल्दी revive करेगी, कुछ industry है जो कि नहीं करेगी, वो time लगेगा। जैसे मान लिया टूर एंड ट्रेवल का हो गया, हॉस्पिटलिटीज का हो गया, यहाँ पे टाइम लगेगा अभी। लेकिन जो कोई सॉफ्टवेयर का है या फिर ऑनलाइन किसी तरह का कोई है तो वो जरूर रिवाइव करेगा। तो अगर आप देखिए कि आप जिस इंडस्ट्री में हैं उस इंडस्ट्री में सही है या वो रिवाइव करने के चांसेस हैं, तो आप जरूर वेट कीजिए, अगर नहीं तो आपको नया ऑप्शन तो देखना चाहिए। एंड व्हाट अबाउट टेकिंग कैपिटल अदर देन बैंक लोन्स फॉर एमएसएमईज एंड स्टार्टअप्स? स्टार्टअप वर्ड्स के लिए स्टार्टअप दो है, एक तो नॉर्मल जो हम काम शुरू करते हैं तो उसको स्टार्टअप बोलते हैं, दूसरा ये है जो स्टार्टअप इंडिया में रजिस्टर्ड है। अगर आपका यूनिक कोई ऐसा ला रहे हैं प्रोडक्ट लाइन, तो आप स्टार्टअप इंडिया में रजिस्टर कीजिए। रजिस्टर करने के साथ साथ आपका इनक्यूबेटर सेल होते हैं, जो एस्केलेटर भी होते हैं। एस्केलेटर मतलब होता है आपके इनिशियल जो कैपिटल होती है उस रिक्वायरमेंट को पूरा करना। तो अगर एमएसएमई के थ्रू आप जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। इसके साथ साथ प्राइवेट इक्विटी फंडिंग भी है, जहां पे आपका अगर प्रोजेक्ट सही है, ग्रोथ देने वाला है, तो आपको वहां से भी फंडिंग मिल सकता है। सो नाउ द लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे इज फ्रॉम मिस्टर विवेक मेहता। ही इज सेइंग आवर बैंकर्स आर टेलिंग दैट देयर आर नो एमएसएमई लोन स्कीम्स अवेलेबल even on applying on SIDBI, no response till date even after 1 month. Our clients please continue. So you have to go champion portal. Agar a bank bol rahi hai ki there is no any MSME loan or wo scheduled commercial bank hai, agar aap ja ke dekhenge CGT MSME ki website pe jaiye, wahan dekhiye agar wo bank listed hai wahan pe, to ye aise nahi bol sakti hai। आप उसको रिटर्न में लीजिए कि आप मेरे को रिटर्न में दीजिए, और आप चैंपियन पोर्टल में जाके आप कंप्लेन कर सकते हैं। इस पे तुरंत 6 से 5 से 6 दिनों में के अंदर में आपको एक आएगा, इस पे रिस्पांस आएगा, तो आप इस चीज को आप कर सकते हैं। The second part of his question said that our clients are not following the 45 days of payment scheme. This is very normal, but why are no strict actions taken by the MSME Council for the regularization of payments?
देखिए आप जैसे मैं देख रहा हूँ पीछे गवर्नमेंट ने एक स्पेशल जो एमएसएमई फॉर्म वन लाई हुई है, जितने भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज है उन सबको एक डिक्लेरेशन देना पड़ता है कि हमने जो भी एमएसएमईज हैं उनका पेमेंट 45 डेज में कर दिया या नहीं किए तो रीजन क्या है। तो गवर्नमेंट ने तो इसको बनाया है कि जितना जल्दी हो सके एमएसएमईज के पेमेंट को रिलीज किया जाए। अगर फिर भी अगर नहीं होता है तो देखिए ये तो किसी स्टिक्स लॉस के थ्रू नहीं हो सकता है, आपको लिटिगेशन हो सकता है, आप लिटिगेशन के थ्रू ही जा सकते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम है, मैं अगर एमएसएमई का लोन पैसा नहीं दे रहा हूँ तो इसके लिए तो हमें उसके ऊपर कार्रवाई करनी चाहिए। तो आप सीजीटी एमएसएमई जाइए या फिर एमएसएमई डिपार्टमेंट का जो समाधान करके एक पोर्टल है जो इसी चीज को देखता है, वहां जाके अपने जो भी पेमेंट के लिए दिक्कत आ रही है वहां रजिस्टर करेंगे, तभी तो उनको पता चलेगा कि आपको पेमेंट नहीं मिल रहा है। So with this, we'll just wrap up our Q&A round. It was a long question and answer round, and I really hope that we were able to answer most of your questions. We are really sorry, but we are very short of time. We still have a lot more questions, but due to the lack of time, we won't be able to answer all of them. So, sir, before we wrap up, can you just let us know more about Digital CA as well? Because a lot of people have asked about it. And if they want to get in touch with you, you can leave your details here as well. So, if anyone faces any further problems. Yes, I can. Yes, I can. First of all, I want to share my Digital CA portal. This is Digital CA. And, sorry. It's now you can take it. It's my WhatsApp number. This is Digital CA. It's an online platform. If you want to get registration under MSME, then you can buy the services from Digital CA. It's totally online. आपको वहाँ पे declared rate होगा, वहाँ आप जाके purchase करेंगे और आपको document upload करेंगे। आपको आप जहाँ भी हैं, इंडिया में हैं, इंडिया से बाहर हैं, कहीं भी हैं, आप इसके service ले सकते हैं। चाहे lockdown हो गया होगा, नहीं हुआ हो, आपको ये सुविधा आपके mobile से मिल सकती है। साथ ही में अगर आपको कंपनी स्टार्ट करना है, अगर आपको किसी तरह से कोई ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन करवानी है या इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस या डिफरेंट तरह के जो भी लाइसेंसेज हो गए हैं, ये सारे आपको डिजिटल सीए से उपलब्ध हो सकते हैं। आपको वहाँ डिक्लेयर रेट है, वहाँ पे क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, वहाँ क्या आपके जो भी पॉसिबल स्टेप्स हैं वो सारा आपको वहाँ मिल जाएगा। ये मेरा डिटेल्स है जो आप नोट कर सकते हैं। किसी तरह का कोई क्वेरी है या हम वन टू वन भी कर सकते हैं, अगर किसी को कुछ समझना है यहाँ पे नहीं समझ पाए हैं तो हम वन टू वन बीडीएम भी कर सकते हैं, बिजनेस डेवलपमेंट मीटिंग, जहाँ पे हम लोग इंटरेक्ट होके एक दूसरे को मदद कर सकते हैं। एंड हियर इज माय आल्सो लिंक्डइन प्रोफाइल, सो यू कैन स्कैन दिस क्यूआर कोड एंड वी आर आल्सो इन टच। That's great. Thank you so much, Mr. Rajiv, for such a wonderful session. It was absolutely informative, to the point, and I'm sure all our attendees were able to take a lot out of it. So thank you so much. Anything else you would like to say? Yes, sure. This I also give my gratitude to your business exchange portal. It's a very good and it's very helpful for all MSMEs. I think we have to conduct more and more session regarding this MSMEs, because MSME is the bone of our industry. So we have to push our MSMEs to survive our countries as well as local to vocal. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you to all our attendees. We really hope we were able to add some value to your lives through this session. Thank you so much. We'll see you again next time with another session. And if you have any questions, any concerns, please feel free to reach out to me. And I'll make sure that we address your concerns. And if you are still not able to get the details of Mr. Rajiv, again, please get in touch with me and I'll make sure you get that. So thank you so much. Thank you, Mr. Rajiv. Thank you, Sonali. Okay, bye-bye. Bye. Thank all of you. Bye-bye.